नमस्कार दोस्तों, आर के इलेक्ट्रॉनिक झारखंड चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम फिर एक नई वीडियो लेकर के आपके सामने आए हुए हैं। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, स्ट्रेंजर कंपनी की हमारे पास SM6 मिक्सर आई हुई है रिपेयर होने के लिए। ये देख सकते हैं दोस्तों, जो कि SM6 के नाम से है दोस्तों, और इसमें इको सेट है, इको मिक्सर है दोस्तों। तो दोस्तों, इसमें हमें रिपेयर करना है और सबसे पहले दोस्तों इसमें हम देख लेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि दोस्तों कस्टमर ने इसे केवल मेरे पास रख के गया हुआ है और थोड़ा सा हिंट्स दे के गया हुआ है दोस्तों कि इसे रिपेयर करना है। और इसमें थोड़ी सी हमिंग की आवाज़ आती है रुक रुक करके, कभी कभी लगातार आने लगती है दोस्तों हमिंग। तो उसे ठीक करना है दोस्तों। तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें और इसे अभी हम चेक करेंगे। और सबसे पहले दोस्तों आपको हम दिखाते हैं इसकी जो प्रॉब्लम है। मैं आपको चेक करके पर सबसे पहले लाइन इनपुट करके देख लेता हूं और आपको भी दिखाता हूं दोस्तों क्या प्रॉब्लम है। उसके बाद फिर हम इसकी रिपेयर के बारे में बात करेंगे। तो ये हमारी मेन लाइन है दोस्तों 220 वोल्ट। तो हमने इसे 220 वोल्ट अभी इन करेंगे। उसके बाद फिर देखेंगे दोस्तों, ये देख सकते हैं हमारे मिक्सर में लाइन अभी आ चुकी है। ये देख सकते हैं दोस्तों, लाइन बिल्कुल ओके है और ये LED जल रही है दोस्तों। तो ये जलनी नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी जल रही है दोस्तों। कहीं ना कहीं से गेन मिल रही है, जिसके कारण से ये LED ग्लो कर रही है। तो इसे भी हम ठोक के देख लेते हैं दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे मिक्सर में ऐसी भी प्रॉब्लम होती है जो कि झटका देने पर ठीक भी हो जाती है दोस्तों, और झटका देने पर ख़राब भी हो जाती है, उसकी आवाज़ की क्वालिटी ख़राब हो जाती है। तो उसे भी हम देख लेंगे थोड़ी सी झटका दे करके। तो ये दोस्तों हमारी एम्पलीफायर की जो कनेक्शन है वो हमने कर दिया है। हमने एम्पलीफायर कनेक्शन करके रखा हुआ है दोस्तों, केवल जैक लगाना है, जैक हमने लगा दिया। अब हम दोस्तों इसमें एक मोबाइल जैक लगाएंगे और इसकी ऑडियो भी हम देख लेंगे तो क्या प्रॉब्लम है दोस्तों। ये देख सकते सुन सकते हैं आप, ठोकने पर आवाज़ इसकी सुन सकते हैं। इसकी हमिंग जो है वो बिल्कुल आ गई है अभी। और दोस्तों जब हमिंग आती है तो इसकी LED जो पावर ऑन की LED है दोस्तों वो बंद हो जाती है। देख लीजिए, अभी आवाज़ जो है बंद हो गई और हमारी पावर LED भी जल गई है, देखिए। तो इसका यही प्रॉब्लम है दोस्तों। तो ये प्रॉब्लम आज हम दूर करेंगे। और दोस्तों ये प्रॉब्लम हमारी कहाँ से आती है, तो हम सबसे स्टार्ट लेवल से हम इसे चेक करेंगे। तो वीडियो में दोस्तों आप लास्ट तक बने रहें और वीडियो का बिल्कुल ही स्किप करके ना देखें, क्योंकि दोस्तों ये DJ वाले भाई लोग के लिए बहुत ही पावरफुल वीडियो होने वाली है और आप लोगों के लिए नॉलेजेबल वीडियो है दोस्तों। तो एक बार इसे हम म्यूजिक चला करके भी देख लेते हैं। ये हमने मोबाइल में MP3 प्ले किया है दोस्तों। ये आप सुन सकते हैं। अभी हम वॉल्यूम बढ़ाएंगे इसमें। आवाज़ ठीक है दोस्तों। जब हमारी मिक्सर में पावर ऑन सही तरीके से होती है तो आवाज़ की क्वालिटी ठीक है, ख़राब नहीं होती है। लेकिन दोस्तों जैसे ही हम इसमें झटका देते हैं इस मिक्सर में, तो आवाज़ की क्वालिटी बिल्कुल बंद हो जाती है, आवाज़ ही बंद हो जाती है दोस्तों। अभी हम इसमें थोड़ी सी एक बार झटका दे के भी देख लेंगे। ये सुन सकते हैं दोस्तों, देख सकते हैं आप, हल्की सी झटका देने पर पावर की LED भी चली गई और म्यूजिक भी बंद हो गई है दोस्तों। और अभी ठोकने पर भी आ नहीं रही है। तो इसे आज हम रिपेयर करेंगे दोस्तों, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो आइए दोस्तों इस मिक्सर को हम खोल लेते हैं। और खोलने से पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर लें दोस्तों, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक मिले। तो आइए दोस्तों इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों इसे फटाफट खोलने का काम शुरू करते हैं। और खोलने के साथ दोस्तों इसकी रिपेयर कैसे करनी है, हमें सबसे पहले कहाँ पे चेक करनी है दोस्तों, उसे हम आपको दिखाएंगे। तो वीडियो को आप पूरा देख लें दोस्तों, क्योंकि ये वीडियो हर DJ वाले भाई लोग के लिए बहुत काम की है। और कहीं ना कहीं दोस्तों आपके साथ भी ऐसा प्रॉब्लम होता भी होगा। तो दोस्तों इसे आप खुद से रिपेयर कर सकते हैं अगर आप हमारे चैनल में पहले आप लगातार वीडियो देखते हैं दोस्तों, तो आप इस तरह की प्रॉब्लम को आप खुद से दूर कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, इसमें हमारी मिक्सर जो है वो हमने खोल लिया है। और खोलने के साथ दोस्तों इसकी जो पावर सप्लाई है दोस्तों, ये देख सकते हैं
ये जो पावर सप्लाई है उसमें दोस्तों हमारी सबसे पहले मेन फ्यूज जो लगी है उस जगह पे भी हमें देख लेना है। अगर यहाँ से भी अगर हमारी स्पार्किंग होगी तो भी हमारी पावर जो है वो फ्लक्चुएट करेगी, यानी कि दोस्तों कभी छोड़ेगी कभी आएगी झटका देने पर। और दोस्तों सबसे पहले आपको स्टार्टिंग आपको यहीं से करनी है। तो हमने अपने मल्टीमीटर को आप कंटिन्यूटी मोड में रख लें, ये सुन सकते हैं इसकी बीप की आवाज़। तो सबसे पहले दोस्तों हम इसकी फ्यूज की कनेक्ट है जो उसे हम चेक कर लेंगे। तो ये हमारी फ्यूज बिल्कुल ओके है दोस्तों। और उसके बाद इसमें 2 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं जो कि माइनस वोल्ट और प्लस वोल्ट के लिए है। 7809 है दोस्तों और 7909 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं जो कि रेगुलेटर आईसी के नाम से भी इसे आप बोल सकते हैं। तो दोस्तों इसमें एक में -9 वोल्ट निकालना है दोस्तों, हमको मिलेगी सप्लाई जाती है दोस्तों, और एक में -9 वोल्ट सप्लाई जाती है। तो दोस्तों अगर दोनों में से अगर एक भी कोई भी अगर वोल्टेज हमारी ड्रॉप होती है तो भी मिक्सर हमारी इसी तरीके से प्रॉब्लम करेगी दोस्तों। आवाज़ में वाइब्रेट होगी और हमिंग भी आ सकती है दोस्तों। तो सबसे पहले हम इसे चेक कर लेंगे। तो इसे हमने अभी एसी इनपुट कर दिया है और इसकी स्विच को ऑन करके हम इसकी जो वोल्टेज है सप्लाई दोस्तों 9 वोल्ट उसे हम चेक करेंगे। प्लस और माइनस दोनों 9 वोल्ट जो है उसे हम चेक करेंगे दोस्तों। इसे हमने स्विच ऑन किया हुआ है। तो आराम से अब सबसे पहले इसकी सप्लाई जो है उसे चेक कर लेना है। तो दोस्तों ग्राउंड आप कहीं से भी ले सकते हैं, इस मिक्सर की कैबिनेट कहीं से भी आप ग्राउंड ले सकते हैं दोस्तों। ये देख सकते हैं दोस्तों, हमने इसे 20 वोल्ट की रेंज में सेट करना है। डीसी हमने सेट नहीं किया था तो हमने भी 20 वोल्ट की रेंज में सेट कर रहा हूँ। ये देख सकते हैं दोस्तों वोल्टेज जो है वो एक जगह पर स्थिर नहीं रह रहा है दोस्तों, कभी 0.9 कभी 1 वोल्ट कभी 2 वोल्ट इस तरह से आ रही है। ये देख सकते हैं इसमें कोई भी वोल्टेज अभी नहीं आ रही है दोस्तों। ये देख सकते हैं इसकी वोल्टेज जो है बिल्कुल फ्लक्चुएट हो रही है। तो इसकी वोल्टेज फ्लक्चुएट हो रही है दोस्तों। तो सबसे पहले इसे हम इस पावर सप्लाई को बाहर निकाल लेंगे और बाहर निकालने के साथ फिर हम देखेंगे इसमें कि हमारी वोल्टेज कहाँ पे रुक रही है। क्योंकि दोस्तों जब तक हमारी सप्लाई अच्छी तरीके से नहीं जाएगी तब तक हमारी मिक्सर जो है दोस्तों वो अच्छी तरीके से काम भी नहीं करेगी। क्योंकि दोस्तों जब तक सप्लाई नहीं जाएगी तो वर्क कैसे करेगी। किसी भी चीज़ को चलाने के लिए आपको ऊर्जा की खपत करना ज़रूरी है दोस्तों। तो सेम दोस्तों उसी तरीके से इस मिक्सर को चलाने के लिए जब तक सप्लाई नहीं जाएगी रुक के जाएगी दोस्तों तो हमारी प्रॉब्लम क्रिएट करेगी। तो इस पावर सप्लाई को हम बाहर निकालते हैं और इसमें कमी कहाँ पे है दोस्तों, क्या प्रॉब्लम है मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों इसको देखने के लिए आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो इसमें एक फाइबर लॉक दिया हुआ है दोस्तों, उसे पुश करके हमें आराम से बड़े आराम से निकाल लेना है। ज़बरदस्ती नहीं करना दोस्तों, नहीं तो लॉक अगर हमारी ख़राब हो जाएगी तो फिर फंसाने में यहाँ पे दिक्कत होगी। तो ये हमारी पीवीसी निकल चुकी है पावर सप्लाई। ये देख सकते हैं दोस्तों 3 तार हमारी ट्रांसफार्मर से आई हुई है जो कि 909 की ट्रांसफार्मर है। ये देख सकते हैं दोस्तों इसकी प्रॉब्लम हमारी दिख गई है। अगर आपको भी अगर दिखी होगी दोस्तों तो आप कमेंट में ज़रूर करें। ये देख सकते हैं जो कि हमारी ट्रांसफार्मर से आई हुई सप्लाई दोस्तों। यहाँ पे इसकी जो सोल्डिंग है वो अच्छी तरीके से सोल्ड नहीं हुई है दोस्तों, जिसके कारण से हमारी वोल्टेज जो है वो ड्रॉप और फ्लक्चुएट कर रही थी। तो सबसे पहले दोस्तों इस सोल्डिंग को हम रीसोल्ड फिर से कर देंगे और अच्छी तरीके से सोल्ड करेंगे हम दोस्तों। उसके बाद हम इसकी प्रॉब्लम देखेंगे सप्लाई। दोस्तों जब तक हमारी ये प्रॉब्लम दूर नहीं होगी तब तक हमारी मिक्सर अच्छी तरीके से काम नहीं करेगी। तो दोस्तों ये पुरानी वायर है ट्रांसफार्मर का जो निकली हुई दोस्तों काफ़ी दिनों से इसमें कार्बन लगा होगा। तो आप इसमें अच्छी पेस्ट का यूज करें ताकि सोल्डिंग भी अच्छी तरीके से हो। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल में लगातार वीडियो देखते हैं तो दोस्तों आपको ज़रूर कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है। और दोस्तों सब्सक्राइब करने में पैसा वैसा नहीं लगता है, इसलिए आप बिल्कुल आप सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए दोस्तों नॉलेजेबल वीडियो हमेशा लाता रहता हूं। तो ये देख सकते हैं दोस्तों हमने तीनों वायर को सोल्डिंग कर दिया है और सोल्डिंग करने के बाद इसे अच्छी तरीके से ब्रश के माध्यम से भी साफ़ कर लेंगे हम।
दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आए तो कम से कम एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, और अपने दोस्तों के साथ और भी डीजे वाले भाई लोग के साथ भी शेयर इस वीडियो को ज़रूर करें, ताकि और भी लोगों को सीखने का मौका मिले। ये देख सकते हैं दोस्तों हमारी सोल्डिंग हो चुकी है। अब एक बार हम फिर से इसमें लाइन इनपुट करेंगे और फिर इसमें वोल्टेज नाप के देख लेंगे दोस्तों कि हमारी वोल्टेज स्टेबल खड़ा हुई है या नहीं। तो ये देख लेते हैं हम। सबसे पहले इसकी वोल्टेज जो है हम नाप लेंगे। ये देख सकते हैं दोस्तों ये हमारी -9 वोल्ट है, 9.6 आ रही है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ से भी वोल्टेज हमारी ये देख सकते हैं +9 वोल्ट वोल्टेज हमारी लगभग आ चुकी है दोस्तों। ये देख सकते हैं 9.8 है और इधर भी 9.8 के आसपास है। तो वोल्टेज हमारी ठीक है, ओके दोस्तों। और हम इस पावर सप्लाई को हम इसकी अपनी जगह पे सेट कर देंगे, और उसके बाद इसकी हम जो फाइनली टेस्ट है उसे हम फिर से चेक करेंगे दोस्तों। मुझे लगता है दोस्तों हमारी मिक्सर लगभग ओके हो चुकी है। जो भी प्रॉब्लम थी दोस्तों बिल्कुल यहीं से थी, और पहली बार है दोस्तों जो कि बिना सामान चेंज किए हुए आज हमारी मिक्सर बन रही है। और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है दोस्तों, क्योंकि ऐसी प्रॉब्लम आपके साथ अगर आती है तो ये सब खुद से आप अपने यहाँ इसे इस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं दोस्तों। आपको केवल एक सोल्डिंग आयरन रख लेना है और सोल्डिंग का सारा सामान रख लें दोस्तों। अगर आप डिजिटल मल्टीमीटर नहीं चला सकते हैं दोस्तों तो आप प्लीज़ कमेंट करें, मैं उसके बारे में भी वीडियो बनाऊंगा। तो ये हमारी मिक्सर जितने भी स्क्रू है दोस्तों उसे हम फुल टाइट कर लेंगे सबसे पहले। और टाइट करने के बाद दोस्तों इसकी जो फिर से एक बार टेस्टिंग है वो हम कर लेंगे। तो सबसे पहले हम इसके स्क्रू कसते हैं। ये हमारी हो चुकी है दोस्तों। एक स्क्रू और करने के बाद इसे हम चेक करेंगे। तो ये हमने 220 वोल्ट लाइन इसमें दे दिया है दोस्तों। ये देख सकते हैं आप, हमारी मिक्सर में लाइन आ चुकी है। एक बार हम फिर इसे झटका देके देख लेते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों अभी तक तो हमारी ऑडियो ठीक है, और अभी तक तो ठीक है दोस्तों। अभी हम इसमें हाथ से झटका देंगे और हमने एम्पलीफायर में कनेक्शन कर लिया है इसे। तो ये लगभग ठीक है दोस्तों। दोस्तों इसमें हल्की हल्की हमिंग की आवाज़ अभी भी आ रही है, जो कि दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है ये हमारी जैक की है। तो एक बार इसे भी हम आपको कंफर्म करके दिखा देते हैं। ठीक है दोस्तों, हमारी मिक्सर बिल्कुल ओके हो चुकी है। और ये हम ऑडियो पिन में हाथ से सिग्नल देने पर हमारी सिग्नल भी ठीक ठाक आ रही है दोस्तों। और इस जैक को हिलाने पर ही हमिंग हल्की सी आती है, जो कि दोस्तों ये हमारी जैक का प्रॉब्लम है, और इस मिक्सर की कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों। हम दूसरी पिन में भी लगा के देख लेंगे। तो ठीक है दोस्तों, अब हम इसे म्यूजिक चला के भी देख लेंगे। और ये हमारी हाथ का ऑडियो, हाथ से जो टैपिंग है दोस्तों मोबाइल ऑडियो पिन में, ये उसका सिग्नल आ रही है, बिल्कुल ओके है। अब एक बार हम म्यूजिक भी चलाएंगे। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।
और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। थैंक यू। जय हिंद।